Hi, my lovely students. How are you all? I hope you are doing great. This is your teacher Rupali, and आज हम 9th क्लास की पोम रेन ऑन द रूफ रिटन बाय कोट्स किनी पढ़ेंगे. यहाँ पर पोएट नॉस्टैल्जिक हो रहे हैं. नाउ व्हाट इज नॉस्टैल्जिया? नॉस्टैल्जिया एक फीलिंग होती है जब आप किसी टाइम में वापस जाना चाहते हैं. आपको एक पास्ट का कोई टाइम बहुत याद आता है और आप उस टाइम में वापस जाना चाहते हैं. लाइक आई वॉन्ट टू गो बैक टू माई स्कूल टाइम. तो मैं स्कूल टाइम को बहुत मिस करती हूँ और कभी कभी ऐसा लगता है कि काश मैं अपने स्कूल में वापस जा पाती. तो वो फीलिंग आई एम श्योर आप लोगों को भी किसी चीज़ को किसी टाइम को लेके कभी ना कभी तो आई होगी. सो वो फीलिंग होती है नॉस्टैल्जिया की फीलिंग. तो यहाँ पर भी पोएट नॉस्टैल्जिक हो रहे हैं और किस टाइम को लेके नॉस्टैल्जिक हो रहे हैं वो हम देखेंगे जब हम पोम को रीड करेंगे. पोएट बारिश की आवाज़ सुन के उस टाइम को याद करते हैं, इसलिए यहाँ टाइटल आता है रेन ऑन द रूफ. जब बारिश रूफ पे गिरती है और वो जो आवाज़ करती है वो आवाज़ सुन के पोएट नॉस्टैल्जिक हो जाते हैं. वॉच दिस वीडियो टिल द एंड बिकॉज एंड में हम लिटरेरी डिवाइसेस को भी डिस्कस करेंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है. एंड इफ़ यू लाइक द वीडियो डू हिट द लाइक बटन एंड ऑल्सो सब्सक्राइब टू माई चैनल. And don't forget to press the bell icon because then you will get notified जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँगी. Now let's begin. Stanza 1. When the humid shadows hover over all the starry spheres, and the melancholy darkness gently weeps in rainy tears, what a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed, and lie listening to the patter of the soft rain overhead. तो इस स्टैंजा में पोएट अपने बेड पे लेटे हुए हैं और वहाँ से वो बारिश की आवाज़ सुनते हैं. लेट्स रीड इट लाइन बाय लाइन. व्हेन द ह्यूमिड शैडोज होवर, तो यहाँ पर ह्यूमिड मतलब वेट, फुल ऑफ मॉइस्चर, एंड शैडोज़ यहाँ पर क्लाउड्स को बोला है. तो ह्यूमिड शैडोज होवर, डार्क क्लाउड्स. जब ये डार्क क्लाउड्स हवा में होते हैं, होवर मीन्स हवा में रहना थोड़े टाइम के लिए. तो जब ये डार्क क्लाउड्स हवा में होते हैं, ओवर ऑल द स्टारी स्फीयर्स, वो सारे स्टारी स्फीयर्स को कवर कर देते हैं. स्टारी स्फीयर्स एज द नेम सजेस्ट, मतलब जो स्काई जो कि स्टार्स से फुल होना चाहिए, बट वो जो शैडोज़ हैं, वो जो क्लाउड्स हैं फुल ऑफ वाटर, वो कवर कर देते हैं इन स्टारी स्फीयर्स को. एंड द मेलेंकली डार्कनेस जेंटली वीप्स इन रेनी टीयर्स, और डार्कनेस को मेलेंकली बोला है. मेलेंकली मतलब सैड. तो जब ऐसा होता है तो सब कुछ डार्क हो जाता है. जब काले बादल आते हैं स्काई में तो एवरीथिंग गेट्स डार्क, और डार्कनेस को हमेशा नेगेटिविटी का ही सिंबल माना जाता है. हमेशा माना जाता है कि डार्कनेस जो है वो सैडनेस का ही सिंबल है. तो यहाँ भी वही किया है पोएट ने. उन्होंने डार्कनेस को मेलेंकली बोला है. उनका कहने का मतलब है कि वो डार्कनेस की वजह से सब दुखी दुखी सा ही है माहौल. जेंटली वीप्स इन रेनी टीयर्स, तो ऐसा लगता है कि सब इतने दुखी हैं, एवरीथिंग इज़ सो सैड, और जो बारिश की बूंदें होती हैं वो ऐसी फील होती हैं एज इफ़ जो डार्कनेस है वो रो रही है. What a bliss to press the pillow of a cottage chamber bed and lie listening to the patter of the soft rain overhead. तो यहाँ पोएट कहते हैं कि ऐसे टाइम में जब बाहर ऐसा ही माहौल हो तब कितना अच्छा लगता है. What a bliss मतलब इट इज़ सच अ हैप्पीनेस कि मैं यहाँ लेट के अपने कॉटेज चेम्बर के बेड पे, मतलब अपने स्मॉल हट के एक रूम में अपने बेड पे लेट के अपने सर को आई एम प्रेसिंग ऑन द पिलो एंड लाई लिसनिंग टू द पैटर. और जब मैं वहाँ लेटा हूँ तो मैं क्या सुनता हूँ? मैं सुनता हूँ पैटर, जो कि है साउंड ऑफ द ड्रॉप्स. रेन ड्रॉप्स की साउंड को यहाँ पैटर बोला है. तो वो साउंड मैं सुनता हूँ एज आई लाई ऑन माई बेड. Stanza 2. Every tinkle on the shingles has an echo in the heart, and 1,000 dreamy fancies into busy being start.
and 1,000 recollections weave their air threads into woof as I listen to the patter of the rain upon the roof. Here tinkle means ringing sound. तो जो साउंड रेन करती है when it falls on the shingles. Shingles are rectangular wooden tiles which are used on roofs. ये होते हैं shingles. तो जब रूफ पे रेन ड्रॉप्स फॉल करती हैं तो वो एक टिंकल साउंड करती है. तो बहुत म्यूज़िकल तरीके से रिप्रेजेंट किया गया है यहाँ रेन की साउंड को, और बहुत सारे वर्ड्स जो हैं वो यूज़ किए गए हैं साउंड को रिप्रेजेंट करने के लिए. जैसे फर्स्ट स्टैंजा में था पैटर, यहाँ पर टिंकल बोला गया है. तो ये चीज़ें आपको यू हैव टू कीप देम इन योर माइंड. सो एवरी टिंकल ऑन द शिंगल्स हैज़ एन एको इन द हार्ट. मतलब हर एक जो साउंड आ रही है टिंकल साउंड एज द रेन ड्रॉप्स फॉल ऑन द शिंगल्स, वो खुद को रिपीट कर रही है, एको कर रही है वो इन माई हार्ट. ऐसा फील हो रहा है कि वो मेरे हार्ट में खुद को रिपीट कर रही है. एंड 1,000 ड्रीमी फैंसीज, और वो अपने साथ क्या लेकर आ रही है, वो अपने साथ बहुत सारी इमेजिनेशन लेकर आ रही है. मतलब इन माई माइंड आई एम फुल ऑफ इमेजिनेशन और फैंसीज जो ये साउंड लेकर आ रही है. इन टू बिजी बीइंग स्टार्ट एंड 1,000 रिकलेक्शंस. मतलब ये जो रिकलेक्शंस मेरे दिमाग में आ रही हैं, मतलब जो मेमोरीज फ्रॉम माई पास्ट दैट आई एम रिमेंबरिंग नाउ बिकॉज ऑफ द साउंड ऑफ द रेन, वो मेरे माइंड को बिजी रख रही हैं. वीव देयर एयर थ्रेड्स इनटू वूफ. तो वीव मतलब बुनना. तो यहाँ पोएट कह रहे हैं कि बिकॉज ऑफ द साउंड ऑफ द रेन फॉलिंग ऑन द शिंगल्स, मेरे दिमाग में बहुत सारी मेमोरीज खुद को बुन रही हैं. ठीक है, तो ये एक बहुत इंटरेस्टिंग इमेजरी क्रिएट करना चाह रहे हैं पोएट हमारे माइंड्स में. वूफ इज़ द थ्रेड दैट इज़ वोवन अक्रॉस द लूम. लुक एट दिस इमेज. तो यहाँ पोएट बहुत इंटरेस्टिंग इमेज हमारे माइंड में क्रिएट करना चाह रहे हैं. लेट्स गो टू द नेक्स्ट स्टैंजा. Stanza 3. Now in memory comes my mother, as she used in years agone, to regard the darling dreamers, ere she left them till the dawn. Oh, I feel her fond look on me, as I list to this refrain, which is played upon the shingles by the patter of the rain. सो दिस इज़ अ वेरी ब्यूटिफुल स्टैंजा. यहाँ पर पोएट अपनी मदर को याद करते हैं. वो कह रहे हैं नाउ इन मेमोरी कम्स माई मदर. तो जब ये वो पुरानी मेमोरीज़ को याद कर रहे थे तो उनकी मेमोरी में आती है उनकी मदर. एज शी यूज्ड इन ईयर्स अगॉन. अगॉन मीन्स पास्ट टाइम. तो बहुत सालों पहले जैसे वो थी वैसे ही उनकी मेमोरी में वो आई. To regard the darling dreamers, ere she left them till the dawn. तो पहले ऐसा होता था. ere is old English जिसका मतलब है before. पहले के टाइम पे ऐसा होता था कि जब पोएट ड्रीम कर रहे होते थे. dawn means early morning. तो अर्ली मॉर्निंग में जब पोएट सो रहे होते थे तो उनकी मदर उन्हें सोने देती थी, उन्हें जल्दी से उठाती नहीं थी, बिकॉज ही वॉज अ डार्लिंग ड्रीमर. डार्लिंग, वो उनसे बहुत प्यार करती थी. ओ आई फील हर फॉन्ड लुक ऑन मी. फॉन्ड लुक मतलब लविंग गेज. तो जिस लविंग तरीके से वो पोएट को देखती थी, पोएट कहते हैं कि आज जब बारिश हो रही है, जब मैं अपने बेड पे लेट के बारिश की आवाज़ सुन रहा हूँ, तो मुझे वही लुक दोबारा से याद आ जाता है. एज आई लिस्ट टू दिस रिफ्रेन. रिफ्रेन मतलब रिपीटेड पार्ट ऑफ अ सॉन्ग और अ पोम. तो यहाँ पर जो साउंड रेन क्रिएट कर रही है उसको सॉन्ग से कंपेयर किया गया है और वो रिपीटेड साउंड को रिफ्रेन बोला गया है. एज अ लिस्ट मतलब लिसन. लिस्ट इज़ अगेन ओल्ड इंग्लिश फॉर लिसन. विच इज़ प्लेड अपॉन द शिंगल्स बाय द पैटर ऑफ द रेन. तो ये जो म्यूज़िकल साउंड है ये रेन क्रिएट कर रही है. अगेन पैटर इज़ अनदर साउंड वर्ड जो पोएट ने यूज़ किया है फॉर रेन. तो डिड यू नोटिस कैसे
पोएट का मूड फ्रॉम बीइंग मेलेंकलिक टू बीइंग हैप्पी हो गया है बिकॉज ऑफ द रेन। तो यहाँ पर रेन की हीलिंग पावर के बारे में बात की गई है। रेन में या नेचर में वो पावर होती है जो आपके मूड को अपलिफ्ट कर देती है। नेचर हील्स, किसी ने ठीक ही कहा है। नाउ लेट्स लुक एट द लिटरेरी डिवाइसेस दैट आर यूज्ड इन द पोम। Let's first establish the rhyme scheme of the poem. So the last word of the first line in stanza 1 is hover. In second line it is spheres. Let's write A in the first line, hover. Spheres does not rhyme with hover, तो वो हो गया B. Third one is darkness. Again darkness does not rhyme with hover या फिर spheres, so darkness is C. Fourth line, tears. Tears rhymes with spheres, so this becomes B. Next we have pillow. Pillow again does not rhyme with anything that has come earlier, so it is D. Then bed, bed is E. Patter, F, and overhead again rhymes with bed, so E. So the rhyme scheme of the poem is A, B, C, B, D, E, F, E. You can check it in stanza 2 and stanza 3. It is the same. So another literary device, alliteration, is used. Alliteration is the repetition of the consonant sounds at the start of two or more consecutive words. So examples of alliteration are humid, hover, starry, spheres, press, pillow, cottage, chamber, lie, listening. So all of these are examples of alliteration in stanza 1. Similarly, you can find examples of alliteration in stanza 2 and stanza 3. There are many examples of alliteration. Next we have onomatopoeia. Onomatopoeia is the formation of a word from the sound associated with it. मतलब वर्ड से ही आप साउंड को पता कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल टिप टिप जैसे होता है, टिप टिप बारिश की साउंड को रेफर करता है हिंदी में, सो वो ऑनोमेटोपिया का एग्जाम्पल है। इन दिस पोम वी हैव पैटर। स्टैंजा 1 और स्टैंजा 3 में पैटर वर्ड का यूज़ किया है, विच इज़ द साउंड मेड बाय द रेन ड्रॉप्स। स्टैंजा 2 में टिंकल वर्ड भी एक एग्जाम्पल है ऑनोमेटोपिया का। Next literary device is personification. Personification is giving human characteristics to non-living things. तो stanza 1 में melancholy darkness, darkness को sad बताया गया है, जो कि हो नहीं सकता है, तो ये literary device है personification. Literally it is not possible. Next we have weeps in rainy tears, again in stanza 1. So what is weeping here? Darkness is weeping. So that then again here also we have darkness which is personified. In stanza 2 we have 1,000 recollections weave their air threads. So recollections जो हैं वो बुन रहे हैं, which is not again practically possible. तो यहाँ भी literary device personification को use किया गया है. Next literary device is metaphor. Metaphor is the comparison of two things without using as or like. Rainy tears. Rainy tears is an example of metaphor in this poem. यहाँ पर क्या किया गया है? यहाँ पर tears को rain से compare किया गया है. So that is an example of metaphor. Next we have imagery. Imagery is a poetic device where the author uses such words or phrases that create mental images for the reader. उन words या उन phrases को read करके आपके दिमाग में कुछ images आती हैं. So that is the literary device imagery. Examples of that from this poem are when the humid shadows hover over all the starry spheres. तो आपके दिमाग में डार्क क्लाउड्स आ जाते हैं जब आप ये लाइन रीड करते हैं. सो दैट इज़ द लिटरेरी डिवाइस इमेजरी. आफ्टर दैट वी हैव रिफ्रेन.
Refrain is the repetition of lines or phrases in a poem. For example, listen to the patter. Listen to the patter को यहाँ पर repeat किया गया है. That is refrain. So that was all about this poem. I hope you have understood it well, and if you have, do not forget to like and subscribe to my channel. Thank you until we meet in the next video.